So good morning all of you. Today we will study about the transcription of DNA. So replication means copying of the genetic material, that is the DNA. So replication process occurs one time mein ek hi, lekin transcription jo hota hai, it converts DNA into the RNA. So it takes place all the time. So genetic information is transcribed from DNA to messenger RNA, then this messenger RNA will carry the information and transfer it to the protein to form a structural protein and the functional protein. So transcription mein kya hota hai, DNA jo message hota hai is copied through the four nucleotide letter, then this messenger RNA will travel from nucleus to the cytoplasm and translated into the amino acid sequence and form the functional protein. So DNA codes for RNA and RNA codes for the protein. So this is the central diagramma of the molecular biology. The DNA transcribed to messenger RNA in the nucleus, then this messenger RNA is converted to the protein through translation process. So what are nuclear RNA? RNA is ribonucleotide. It contains ribose, sugar, and it is single stranded. Why? DNA are the double stranded structure. In the nitrogenous base, the uracil is replaced by the thymine. So there are three types of RNA: messenger RNA, transverse RNA, and ribosomal RNA. So these are the difference between the DNA and RNA. So RNA is synthesized mainly in the cytoplasm. It has less base pairs than the DNA. It is single stranded. It contains the ribose sugar. The purine and pyrimidine are of RNA is adenine, guanine, then cytosine and the uracil. And it do not forms the like purine is equals to the Chergaff's rule. DNA, there is a Chergaff's rule, means purine is equals to the pyrimidine, but RNA do not follow this rule. And RNA is easily destroyed by the alkaline medium because of the proteinaceous nature. Jo protein hote hain wo alkaline medium mein destroy ho jate hain. Then the types of RNA: messenger RNA, heteronuclear RNA, means translation ke baad jo RNA produce hota hai use hum bolte hain heterogeneous nuclear RNA. Then transverse RNA, ribosomal RNA, small nucleus RNA. So as the name suggests, messenger RNA wo hota hai which has a complementary nucleotide sequence as of the DNA, and it sends the genetic information from DNA to the RNA. And messenger RNA is a complementary copy of template strand of the DNA, and the thymine nucleotide is replaced by the uracil and RNA. And the process of transfer of the genetic information to DNA to RNA is complied by the DNA dependent RNA polymerase. This is an enzyme which helps in the transcription process. Then ribosomal RNA, it contains, there are different types of in prokaryote and eukaryote. Prokaryote mein ATS ribosomal RNA hota hai. The ribosomal RNA binds other RNA which are bind with the ribosomes, and it help in the protein synthesis in the translation process. So jo ribosomal RNA hota hai mammalian mein, usme 80S unit hoti hai. S stands for Severjet unit, last. Then iska small and large and small part hota hai. Large hota hai 60S and small hota hai 40S. As well as in prokaryotes it is 70S with the 30S and 50S unit. So main function of RNA is to catalyze the protein synthesis, and वो आर एन ए जिसमें कैटलिस्टिक प्रॉपर्टी होती है उसे बोलते हैं राइबोसाइम. देन ट्रांसफर्स आर एन ए, इट हेल्प इन द ट्रांसपोर्ट ऑफ द अमीनो ग्रुप टू द राइबोसोम ताकि प्रोटीन का सिंथेसिस हो, एंड एक टाइम पे एक ही अमीनो एसिड एड होता है इन द राइबोसोम. सो इट हेल्प इन द ट्रांसफर ऑफ द अमीनो एसिड, एंड हर अमीनो एसिड का एक स्पेसिफिक ट्रांसफर्स आर एन ए होता है. इट इज अ क्लोव लाइक स्ट्रक्चर, एंड इसकी अलग अलग स्ट्रक्चर का अलग अलग इंपॉर्टेंस है. जैसे कि DHU मीन्स डाई हाइड्रोक्सी यूरेसिल,
इट हेल्प इन द रिकग्निशन ऑफ एंजाइम जो कि ऐड करते हैं अमीनो एसिड इन द ट्रांसलेशन. देन सूडो यूरिडिन एम जो है वो ट्रांसफर्स आरएनए को राइबोसोम से बाइंड करता है. एंटीकोडॉन जो होती है इट रिकग्नाइज द ट्रिपल कोडॉन इन द मैसेंजर आरएनए एंड एक्सेप्टर आर में नए नए अमीनो एसिड ऐड होते हैं. सो दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ द ट्रांसफर्स आरएनए. देन दिस इज द डिफरेंस बिटवीन मैसेंजर आरएनए, राइबोसोमल आरएनए एंड ट्रांसफर्स आरएनए. देन व्हाट इज द टेम्पलेट स्ट्रैंड एंड व्हाट इज द कोडिंग स्ट्रैंड. टेम्पलेट स्ट्रैंड वो होती है जो कि ट्रांसक्राइब होती है मैसेंजर आरएनए में. सो दिस इज द कोडिंग स्ट्रैंड मीन्स ये डीएनए का स्ट्रैंड है जिसके कॉम्प्लीमेंट्री जो है वो टेम्पलेट स्ट्रैंड होती है. एंड किसके बेसिस पर, डीएनए के स्ट्रैंड की टेम्पलेट बेसिस पर जो इसका कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस होता है वो होता है मैसेंजर आरएनए. सो दिस वन कोडिंग स्ट्रैंड को एंटी टेम्पलेट स्ट्रैंड भी कहते हैं. सो जो मैसेंजर आरएनए होता है वो कॉम्प्लीमेंट्री होता है टुवर्ड्स द टेम्पलेट स्ट्रैंड एंड सेम होता है एज द कोडिंग स्ट्रैंड. सो दिस इज अ डिफरेंट टर्मिनोलॉजी, कोडिंग स्ट्रैंड देन टेम्पलेट स्ट्रैंड एंड देन मैसेंजर आरएनए. टेम्पलेट स्ट्रैंड के बेसिस पर ही मैसेंजर आरएनए का सिंथेसाइज होता है. देन दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ जीन एंड ट्रांसक्रिप्शन जो होता है वो आपका 3-5 डायरेक्शन में होता है ऑफ द टेम्पलेट स्ट्रैंड और ट्रांसलेशन होता है वो 5-3 डायरेक्शन में होता है. सो रेगुलेटर्स ऑफ ट्रांसक्रिप्शन मीन सर्टेन एंजाइम्स और सर्टेन फैक्टर्स होते हैं जो कि आपके ट्रांसक्रिप्शन के फैक्टर्स को अफेक्ट करते हैं. प्रमोटर वो होता है जो कि हेल्प करता है टू बाइंडिंग द आरएनए पॉलीमरेज जो कि ट्रांसक्रिप्शन कैरी करता है टुवर्ड्स द आरएनए साइट. एंड प्रोकैरियोट्स एंड यूकैरियोट्स में अलग अलग प्रमोटर्स होते हैं. लाइक बैक्टीरिया में होता है टाटा और प्रेगनॉक्स एंड यूकैरियोट में होता है टाटा एंड कैटबॉक्स. सो ट्रांसक्रिप्शन के सिग्नल्स को रेगुलेट करने के लिए ओपरॉन होता है. ओपरॉन इज अ सिस्टम विद स्विच ऑन और स्विच ऑफ द ट्रांसक्रिप्शन. या आप नेक्स्ट क्लासेस में पढ़ेंगे. देन रिप्रेसर मीन्स यदि वो डीएनए स्ट्रैंड पे रिप्रेसर बाइंड कर जाएगा तो ट्रांसक्रिप्शन आगे कैरी फॉरवर्ड नहीं होगा. एंड इंड्यूसर मीन्स जो कि ट्रांसक्रिप्शन को आगे कैरी फॉरवर्ड करेगा उसे बोलते हैं इंड्यूसर. सो दिस इज द प्रमोटर एंड ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट साइट जो है वो अलग है. प्लस वन इज द जहां पे जब जो राइबोसोमल आरएनए है और द आरएनए पॉलीमरेज जब इस ट्रांसक्रिप्शन साइट पे आएगा जब ही ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस स्टार्ट होगा. देन प्रमोटर जब इस पे बाइंड कर जाएगा जब आगे ट्रांसक्रिप्शन आरएनए पॉलीमरेज स्टार्ट होगा. देन दिस इज द प्रमोटर्स ऑफ द यूकैरियोट, टाटा एंड कैटबॉक्स. एंड प्लस वन इज द स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ द ट्रांसलेशन. देन ट्रांसक्रिप्शन के प्रोसेस जो होता है वो 4 स्टेजेस में होता है एंड इट इज कैरीड बाय द डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज जिसको आरएनएपी भी कहते हैं. सो इट मे बी आस्क इन द एमसीक्यूज क्योंकि जो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज होता है वो होता है आरएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज और जो ट्रांसक्रिप्शन कैरी करता है वो आरएनएपी करता है मीन्स डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज. देन ट्रांसक्रिप्शन आपका 4 फेज में होता है. फर्स्ट होता है इनिशिएशन, देन इलोंगेशन, देन टर्मिनेशन एंड देन पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन मॉडिफिकेशन. देन आरएनए पॉलीमरेज 3 टाइप के होते हैं. जो मैसेंजर आरएनए सिंथेसाइज करता है वो होता है आरएनए पॉलीमरेज 2. जो राइबोसोमल आरएनए सिंथेसाइज करता है वो होता है आरएनए पॉलीमरेज 1. एंड जो ट्रांसफर्स आरएनए सिंथेसाइज करता है वो होता है आरएनए पॉलीमरेज 3. सो जैसे डीएनए का अनवाइंडिंग होगा आरएनए पॉलीमरेज जो है वो आपका प्रोमोटर से बाइंड करेगा वैसे ही जो इनिशिएशन ऑफ ट्रांसक्रिप्शन है वो स्टार्ट हो जाएगा. एंड जैसे ही वो स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ द ट्रांसक्रिप्शन से अटैच होगा वैसे ही जो मैसेंजर आरएनए सिंथेसाइज होगा वो 5- ऑफ द मैसेंजर आरएनए बन जाएगा. एंड उसकी जो सीक्वेंस होगी मैसेंजर आरएनए की दैट इज कॉम्प्लीमेंट्री टू द टेम्पलेट स्ट्रैंड ऑफ द डीएनए. सो दिस इज द इनिशिएशन. ये आपका टेम्पलेट स्टैंड है. आरएनए पॉलीमरेज आपकी स्टार्ट साइट पे जैसे ही आएगा तो जो फर्स्ट मैसेंजर आरएनए सिंथेसाइज होगा विद बी द 5-. तो
जो आपका ट्रांसक्रिप्शन होता है वो कौन से डायरेक्शन में होता है, 5-3 डायरेक्शन, लेकिन आप रीड करोगे जो सीक्वेंस वो 3-5 डायरेक्शन में होगी। एमसीक्यूज में आपके कई बार रीडिंग ऑफ द कोडन भी पूछा जाता है, सो मेक श्योर कि आपको ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन में कौन सी डायरेक्शन में रीड करना है न्यूक्लियोटाइड। देन इलोंगेशन जैसे ही स्टार्ट होगा वैसे ही आरएनए पॉलीमरेज आगे आगे बढ़ता जाएगा, किसमें, डीएनए स्ट्रैंड पे, और नए नए बेस पेयर ऐड होते जाएंगे अकॉर्डिंग टू द लॉ। ए जो है वो ट्रांसक्राइब होगा यूरेसिल में, थायमिन जो है वो एडेनिन में, ग्वानिन साइटोसिन में, साइटोसिन जो है वो ग्वानिन में, एंड सिंथेसिस होगा मैसेंजर आरएनए का 5-3 में ट्रांसक्रिप्शन, एंड अपन रीड करेंगे डीएनए स्ट्रैंड को 3-5 डायरेक्शन में। एंड क्योंकि एप्लीकेशन में जैसे प्राइमर नीड होता है एंड प्रूफ रीडिंग रीड होती है, तो ट्रांसक्रिप्शन में ना तो प्राइमर की रिक्वायरमेंट होती है एंड ना प्रूफ रीडिंग की। अब जैसे ही क्योंकि डीएनए साथ साथ में रीड होता जा रहा है, जिसके कारण क्या होता है, सुपर कॉलिंग हो जाती है डीएनए की। टू रिलीव दिस डीएनए सुपर कॉलिंग द एंजाइम दैट इज यूज डीएनए टोपोआइसोमेरेज 1 एंड डीएनए टोपोआइसोमेरेज 2। एंड जब आरएनए पॉलीमरेज डीएनए एंड नेसेंट आरएनए को एक साथ कंबाइन करते हैं तो उससे रेस्पिरेटरी बबल बनता है। सो दिस इज द इलोंगेशन प्रोसेस। इस तरीके से आपका आरएनए पॉलीमरेज बाइंड करता जाता है, ये न्यू स्ट्रैंड ऑफ आरएनए बनता जा रहा है, ये नेगेटिव सुपर कॉलिंग है, दैट इज पॉजिटिव सुपर कॉलिंग ऑफ द डीएनए, एंड इट इज रिलीव बाय द एंजाइम टोपोआइसोमेरेज 1 एंड टोपोआइसोमेरेज 2। देन टर्मिनेशन, जैसे ही आपका रो फैक्टर आ जाएगा वो जो कि GnCrH होता है, तो वैसे ही आरएनए पॉलीमरेज जो है वो डीएनए से रिमूव हो जाएगा एंड आपका ट्रांसक्रिप्शन जो है वो इनहिबिट हो जाएगा। और यदि रो फैक्टर यूकेरियोट्स में नहीं होता तो एक स्पेसिफिक न्यूक्लियोटाइड होता है, जैसे ही आरएनए पॉलीमरेज उस न्यूक्लियोटाइड पे जाता है तो वैसे ही ट्रांसक्रिप्शन जो है वो रुक जाता है। तो जैसे रॉ फैक्टर आया देन आरएनए पॉलीमरेज आपके डीएनए स्ट्रैंड से हट जाएगा एंड ट्रांसक्रिप्शन जो है वो टर्मिनेट हो जाएगा। देन दिस इज द डिफरेंस बिटवीन प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक ट्रांसक्रिप्शन। बोथ में ही डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम यूज होता है, प्रोकैरियोट में सिर्फ एक होता है एंड यूकैरियोट में अलग अलग आरएनए के अलग अलग आरएनए पॉलीमरेज होते हैं। इसमें सिग्मा सब यूनिट अटैच होती है, इसमें टाटा एंड हॉगनेस ग्रॉस होता है। देन इन प्रोकैरियोट द ट्रांसक्रिप्शन इज इनहिबिटेड बाय द एक्टिनोमाइसिन एंड रिफैम्पिसिन एंड इन सेम इन यूकैरियोट इट इज अफेक्ट। एंड यूकैरियोट में जैसे ट्रांसलेशन ट्रांसक्रिप्शन होता है वैसे ही पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन मॉडिफिकेशन होते हैं, लेकिन यूकैरियोट में क्या होता है, जैसे ही एक बार ट्रांसक्रिप्शन होगा उसके बाद पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन मॉडिफिकेशन हो गए, लाइक पॉली ए टैपिंग, 5-methyl कैपिंग, देन स्प्लाइसिंग। देन अब मोस्ट इंपॉर्टेंट है डिफरेंशियल प्रोसेसिंग, मीन्स जो आरएनए है वो अलग अलग साइट पे अलग अलग प्रोटीन जो है वो सिंथेसाइज करता है, जिसे बोलते हैं डिफरेंशियल प्रोसेसिंग, ताकि अलग अलग प्रोटीन अलग अलग टिश्यू में अलग अलग काम कर सके। जैसे कि आईएमजी मॉलिक्यूल है, इसके 2 टाइप्स होते हैं, 1 होता है सिक्रेटरी, अदर होता है मेमोरीज। तो आरएनए जो होता है वो अलग अलग प्रोटीन सिक्रीट करेगा, जैसे कि सिक्रेटरी टाइप का है आईजीएम, आईजीएम इज अ टाइप ऑफ इम्यूनोग्लोबिन। सो सिक्रेटरी जो होता है उसमें 20 हाइड्रोफिलिक अमीनो एसिड्स होते हैं ताकि वो सिक्रीट आउट कर सके, एंड जो मेम्ब्रेनस होता है उसमें 38 हाइड्रोफोबिक अमीनो एसिड होते हैं ताकि वो मेम्ब्रेन से अटैच रहे। सो दिस इज अ डिफरेंशियल प्रोसेसिंग, मीन्स अलग अलग साइट पे अलग अलग टाइप्स के प्रोटीन प्रोड्यूस करना। जैसे कि काइलोमाइक्रॉन में एपोप्रोटीन 48 होता है, वो इंटेस्टाइन में प्रेजेंट होता है, इट इज अ टाइप ऑफ लिपोप्रोटीन। एंड जो एपोप्रोटीन B100 होता है दैट इज प्रेजेंट इन द लिवर, और ये आपके LDL में प्रेजेंट होता है। तो एपोप्रोटीन B48 इज प्रेजेंट इन द काइलोमाइक्रॉन, और एपोप्रोटीन B100 होता है वो LDL में प्रेजेंट होता है। सो अलग अलग प्रोटीन सेम जीन से है लेकिन उसका फंक्शन अलग अलग होता है। काइलोमाइक्रॉन क्या करता है,
जो हमारा ट्राइग्लिसराइड है वो इंटेस्टाइन से लिवर में ट्रांसपोर्ट करता है, और एलडीएल क्या करता है, लिवर से कोलेस्ट्रॉल को ट्रांसफर करता है पेरिफेरल टिश्यू में. सो दो आपके लिपोप्रोटीन का अलग अलग फंक्शन है एंड इनके अमीनो एसिड अलग है, इसलिए इसका फंक्शन अलग है. सो डिफरेंट अमीनो एसिड के अलग अलग फंक्शन है. देन ऑल्टरनेटिव स्पाइसिंग मीन्स सेम जीन है वो अलग अलग टिश्यू में अलग अलग काम कर रहा है. जैसे कि ट्रोपोनिन, ट्रोपोनिन आई अलग होता है, ट्रोपोनिन टी अलग होता है. ट्रोपोनिन आई जो होता है उसका इनहिबिटरी फैक्टर होता है एंड ट्रोपोनिन टी जो होता है वो ट्रोपोमाइसिन विच हेल्प इन द मसल कॉन्ट्रैक्शन उसमें रिलीज होता है. सो दीज आर वेरियस टाइप्स ऑफ, ये ट्रोपोनिन जो होता है ये कार्डियक मार्कर की तरह यूज होता है इन द मायोकार्डियल इन्फार्क्शन में. सो अलग अलग एंजाइम्स का अलग अलग फंक्शन होता है, तो इसलिए ऑल्टरनेटिव स्प्लाइसिंग में आता है टू प्रोड्यूस द प्रोटीन डाइवर्सिटी. मीन्स अलग अलग प्रोटीन का अलग अलग टाइप है. डिफरेंशियल उसमें क्या है, अलग अलग जीन अलग अलग प्रोटीन सिंथेसाइज कर रहे हैं. ऑल्टरनेटिव स्प्लाइसिंग में है सेम जीन डिफरेंट टिश्यू में अलग काम कर रहा है. सो ऑल्टरनेटिव स्प्लाइसिंग में सेम जीन है जो अलग अलग वर्क कर रहा है. देन अब्रप्ट स्प्लाइसिंग मीन्स स्प्लाइस मतलब जो आपके कोडिंग सीक्वेंस है उसमें से नॉन कोडिंग सीक्वेंस को हटाने का काम होता है स्प्लाइसिंग, ताकि आपका प्रोडक्टिव अमीनो एसिड सिंथेसाइज हो. सो अब्रप्ट स्प्लाइसिंग में मींस जनरली नॉर्मल स्प्लाइसिंग नहीं होती, एकदम से स्टॉप कोडॉन यदि उसके अंदर इंट्रोड्यूस होता है इन केस ऑफ म्यूटेशन तो उसको बोलते हैं अब्रप्ट स्प्लाइसिंग, मतलब एकदम से प्रीमैच्योर टर्मिनेशन ऑफ द प्रोटीन, जैसे कि थैलेसीमिया में होता है. इसमें थैलेसीमिया में हीमोग्लोबिन में चेंज होते हैं, या तो अल्फा चेन में प्रॉब्लम होती है या तो कंप्लीटली डिस्ट्रॉय हो जाते हैं या पार्शली प्रोड्यूस होती है, तो उसे बोलते हैं अल्फा थैलेसीमिया. बीटा थैलेसीमिया में यदि बीटा चेन ऑफ द हीमोग्लोबिन अफेक्टेड होती है तो उसे बोलते हैं बीटा थैलेसीमिया. सो थैलेसीमिया इज अ कंडीशन ऑफ द हीमोग्लोबिन नॉन फंक्शनल सिंथेसिस. देन पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेसिंग, इसमें क्या होता है, जो मैसेंजर आरएनए रिलीज होता है उसे अपन हिट्रो न्यूक्लियर आरएनए कहते हैं, और उससे फिर जो मैच्योर आरएनए बनता है उस प्रोसेस को पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन मॉडिफिकेशन कहते हैं. इसमें क्या होता है, एंडो न्यूक्लियस क्लीवेज. मीन्स एंडो न्यूक्लियस वो एंजाइम होता है जो अंदर के अमीनो एसिड को ब्रेक डाउन करता है और अंदर के न्यूक्लिक एसिड को ब्रेक डाउन करता है. देन पॉली ए टेनिंग, देन फाइव कैपिंग, देन मिथाइलेशन, उसमें मिथाइल ग्रुप का एड होना, रिमूवल ऑफ इंट्रॉन्स, इंट्रॉन्स आर नॉन कोडिंग अमाइनो एसिड, एंड स्प्लाइसिंग ऑफ द एक्सोन्स. मीन जो कोडिंग एक्सोन्स कोडिंग न्यूक्लियोटाइड होते हैं उसका एडिशन जो होता है उसको बोलते हैं स्प्लाइसिंग. देन पॉली टेनिंग मीन्स जो थ्री डैश टर्मिनल है उस पर पॉली ए जो है वो एड हो जाता है विद द हेल्प ऑफ द एंजाइम एक्सोन न्यूक्लियस. मीन्स एक्सोन न्यूक्लियस वो एंजाइम होता है जो कि आउटर साइड्स ऑफ द आरएनए और आउटर साइड्स ऑफ द डीएनए को ब्रेक डाउन करता है. एंडोन्यूक्लियस जो इनसाइड ऑफ द न्यूक्लिक एसिड ब्रेक डाउन करता है. देन फाइव कैपिंग ऑफ विद द हेल्प ऑफ द ग्वानिन ट्राइफॉस्फेट. ये क्यों जरूरी है, क्योंकि ये रिकॉग्नाइज करता है मैसेंजर आरएनए को इन द ट्रांसलेशन प्रोसेस. देन रिमूवल ऑफ इंट्रॉन्स. स्प्लाइसिंग मीन्स कनेक्टिंग ऑफ द एक्सॉन. सो एक्सॉन इज द कोडिंग रीजन ऑफ द RNA and intron is the non-coding region. And this process is carried out by the enzyme spliceosome. ठीक है, तो ये exon है, ये intron है, transcription से directly synthesize हुए, poly 5 का tapping हुई, then splicing से आपका जो mature RNA form हुआ by removal of the introns. इस तरीके से spliceosome and these are the small nuclear RNA polymerase. Then what are ribozymes? These are the RNA which have a enzymatic action. Teen example hai, ek hai spliceosome, ek hai RNA polymerase P, and third is the peptidyl transferase which is used in the translation. So these are the ribozymes, means wo RNA jisme enzymatic action present hai. Spliceosome, RNA P and peptidyl transferase. Then non-coding sequence means apart from the messenger RNA, एक लॉन्ग स्ट्रैंड ऑफ
ट्रांसलेटेड एरिया होते हैं उसे बोलते हैं नॉन कोडिंग सीक्वेंस. ये इंट्रॉन से डिफरेंट होता है. देन एक्शन ऑफ द रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज. रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज वो होता है जो कि आरएनए से डीएनए का सिंथेसाइज होता है. रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इज अ आरएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज, क्योंकि आरएनए के बेसिस पर डीएनए का सिंथेसिस हो रहा है. सो इट इज अ रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इज अ आरएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज. ठीक है, ये केस रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज कब एक्ट करता है? इन द केस ऑफ वायरस. वायरस में यदि आरएनए है तो उस आरएनए से क्या करेगा, डीएनए का सिंथेसाइज होगा और फिर वो डीएनए के रेप्लिकेशन के थ्रू हमारे बॉडी में डीएनए से मिल जाएगा. सो दिस इज द एक्शन ऑफ हाउ द वायरस एक्ट्स इन अ बॉडी टुवर्ड्स द ट्रांसक्रिप्शन. देन दीज आर द इनहिबिटर्स ऑफ आरएनए, एक्टिनोमाइसिन डी, रिफेम्पिसिन, अल्फा रेमिडिन एंड डीहाइड्रोक्सी एडिनोसिन. देन व्हाट आर जेनेटिक कोड? दीज आर ट्रिपल सीक्वेंस ऑफ द न्यूक्लियोटाइड, क्योंकि कोडॉन है, दीज आर ऑलवेज थ्री नंबर, लाइक फिनाइलएलनिन का ट्रिपल यू होता है. देन साइलेंट फीचर ऑफ जेनेटिक कोड, दीज आर ट्रिपल इन नेचर, दे आर यूनिवर्सल, मीन्स एक अमीनो एसिड का एक ही कोडॉन होगा. देन डीजनरेटिविटी, मीन्स एक अमीनो एसिड के कई सारे कोडॉन हो सकते हैं लेकिन एक कोडॉन का सिर्फ वही अमीनो एसिड होगा. सो दैट इज अ डीजेनरेटिविटी. अम्बिगस मीन्स वो यूनिवर्सल सेम रहते हैं. नॉन ओवरलैपिंग मीन्स एक न्यूक्लियोटाइड के बाद एक न्यूक्लियोटाइड ही रीट हो रहा है. विदाउट पंक्चुएशन मीन्स दीज आर कंटिन्यूअस. सो मैसेंजर आरएनए, दीज आर ट्रिपल, लाइक एयूजी इज द स्टार्टिंग कोडॉन. नॉन ओवरलैपिंग, दे आर रीडिंग कंटिन्यूअस विद स्टार्टिंग पॉइंट से स्टार्ट. ओके, देन नॉन पंक्चुएटेड मीन्स विदाउट एनी गैप. स्पेसिफिसिटी मीन्स एक कोडॉन स्टैंड फॉर वन अमीनो एसिड. जनरली 61 कोडॉन होते हैं फॉर 20 अमीनो एसिड. दीज आर यूनिवर्सल. डीजेनरेटिव मीन्स एक कोडॉन जो है वो अलग अलग अमीनो एसिड के लिए हो सकता है. जैसे कि सेरीन के जो है वो 6 कोडॉन है एंड ग्लाइसिन के 4 कोडॉन है. तो वन अमीनो एसिड के एक से ज्यादा कोडॉन हो सकते हैं लेकिन एक कोडॉन वो जो है वो स्पेसिफिक अमीनो एसिड के लिए ही होगा. देन वोबल पोजिशन इज द थर्ड पोजिशन ऑफ द न्यूक्लियोटाइड, ताकि जो है वो डीजेनरेटिविटी मेंटेन कर सके. देन इनिशियल कोडॉन इज एयूजी एंड टर्मिनेशन कोडॉन इज यूएए, यूजीए एंड यूएजी. देन दीज आर द एक्सेप्शन ऑफ द जेनेटिक कोड. इन द साइटोप्लाज्म के लिए अलग है, माइटोकॉन्ड्रिया के लिए अलग है. लाइक जीजीजी, एजीजी स्टैंड फॉर द आर्जिनिन बट इन माइटोकॉन्ड्रिया इट इज फॉर द टर्मिनेशन. ट्रांसलेशन हम नेक्स्ट क्लास में रीड करेंगे.